आज मैं ABCD पढ़ूंगी। फॉर एप्पल। एप्पल में सेब। सेब कौन खाएगा? मैं खाऊंगी। खा लो जल्दी से। जी। अब तुम खा लो सेब। बी फॉर बॉल। बॉल कहाँ है? बॉल कौन खेलेगा? मैं खेलूंगी। जी। सी फॉर कैट मिस बिल्ली। बिल्ली से प्यार कौन करेगा? मैं। कर लो जल्दी से। ये पी लो दूध। डी फॉर डॉग। डॉग कहाँ है परी? डॉग मिस कुत्ता। कुत्ते को मार भगाओ जल्दी से। ई फॉर एलिफेंट मिस हाथी। हाथी पे कौन बैठेगा? मैं बैठूंगी। नहीं, मैं बैठूंगा। नहीं, मैं बैठूंगी। एफ फॉर फिश। फिश मिस मछली। मछली कहाँ रहती है? जी फॉर ग्रेप। ग्रेप्स मिस अंगूर। अंगूर कौन खाएगा? मैं खाऊंगी। मैं खाऊंगा। मैं खाऊंगी। बोलो परी। एच फॉर एच फॉर हैन। हैन मिस मुर्गी। कहाँ है मुर्गी? तो आई फॉर आइसक्रीम। आइसक्रीम मिस आइसक्रीम। कौन खाएगा आइसक्रीम? मैं खाऊंगी। कौन सा वाला खाओगे? चॉकलेट वाला? नहीं, जेली वाला स्ट्रॉबेरी और और चॉकलेट वाला खाएंगे। तो परी जे फॉर जोकर। जोकर क्या करता है? ढेर दिखाता है। और बच्चों को पकड़ लेता है। के फॉर काइट। काइट मिस पतंग। कहाँ है पतंग? पतंग कौन उड़ाएगा? मैं उड़ाऊंगी। बाबू उड़ाएगा। नहीं, मैं उड़ाऊंगी। एल फॉर लायन। लायन कहाँ है? इधर है, इधर। लायन मिस क्या होता है? शेर। शेर कहाँ रहता है? जंगल में रहता है। चलो पकड़ने चलें। हाँ। एम फॉर मंकी। मंकी मीन्स बंदर। बंदर कहाँ है? इधर है, इधर। और एन फॉर ने- नेक्स्ट मिस घोंसला। घोंसले में क्या है? अंडा। ओ से ऑरेंज। ऑरेंज मिस संतरा। कहाँ है संतरा? यहाँ पे है, यहाँ पे। संतरा कैसा लगता है? यम्मी लगता है। देखिए फॉर पैरोट। पैरोट मिस तोता कहते हैं, तोता। तोता कहाँ रहता है? तोता कैसे बोलता है? बोल के दिखा दो। क्यू फॉर क्वीन। क्वीन मिस रानी। रानी कौन है? ये है रानी। देखो, रानी फ्रॉक पहनी है। बोलो। आर फॉर रेड। रैबिट मिस खरगोश। कहाँ है खरगोश? पकड़ लो खरगोश को। पकड़ लिया। यस फॉर सन। सन मिस सूरज। सूरज कहाँ रहता है? धूप में। धूप में। आसमान में रहता है सूरज। आसमान में। बोलो। टी फॉर टाइगर। टाइगर मिस चीता। चीता क्या करेगा तुमको? खा जाएगा तुमको। हमको नहीं खाएगा, तुमको पकड़ के खाएगा। तुमको पकड़ के खाएगा हमको। जा। इसका हाथ। बोलो पर यू फॉर अम्ब्रेला। अम्ब्रेला मिस छाता। छाता कहाँ है? ये रहा। ये रहा। टोपी बारिश हो रही है तो मेरा कपड़ा भी क्या था, तो मैं वहीं पे बैठे तो बाबू बैठ लिए, हमको नहीं बैठने दिया। पर बी फॉर वैन। वैन मिस गाड़ी। गाड़ी कौन चलाता है? मैं चलाऊंगी। तुम नहीं जानते हो चलाने। मैं तो उल्टी कर देती हूँ गाड़ी में। हाँ। डब्ल्यू फॉर वॉच। वॉच मिस घड़ी। घड़ी कहाँ है? इधर है, इधर। घड़ी कौन पहनेगा? मैं पहनूंगी हाथ में। कौन से हाथ में? इधर हाथ में। एक्स फॉर डायरोफोन। जाइलोफोन कहाँ है? इधर है। उसको क्या करते हैं? बजाते हैं। कैसे बजाते हैं? बजा दो। बोलो परी वाई फॉर योग।
यॉक मीन्स जहाज। कहाँ है जहाज? यहाँ जहाज पानी में रहता है। ये बताओ जेड फॉर? जबरा। जेब्रा मीन्स? जबरा मुझे इसके ऊपर बैठा दो, मुझे डरेगा, हम गिर जाएंगे तो मुंह टूट जाएगा तुम्हारा। नहीं टूटेगा। टूट जाएगा। नहीं टूटेगा, हमारा हाथ टूटेगा। हाथ टूटेगा।